चश्मा पहन के चश्मा पहन तो मुझे आँख खराब लगा मुझे खराब लगा चश्मा में क्या पहन लगा जैसे कमरा में बताने लगे तो घर मुझे जो लगे तो क्या मैं देख रहा हो यार खड़े हो दो नहीं बताओ हैं मुझे बताओ तो घर यार हमने पता है जब माते तो घर नौड़ा बहुत दो मिनट क्यों भाई ठीक है कितना कहाँ में बाहर से मंगवा रहे थे मंगवा दो 40 रुपये और पूरी तरह नहीं कटेगा नहीं हम देंगे रे और कर 50 को लो मंडल वीडियो हाँ वन भाई मिल लगी हाँ ये बात काट दी मुझे तो बना बाबा ने ज़्यादा फल नहीं होते ना तो भाई ये खोल को जाम और डाल हाँ कैसा पता नहीं पसंद कभी जान तो हाँ घर है हाँ भाई चल रहे थोड़ी देर में आ रहा है वो है अभी से हाँ आए वन की डाल कागज क्या ले आगा मेरे कागज दिल जाते अपने काम करवा देते इसे कहाँ पता वो काम में कहते हैं ना बात कल से कौन लगा ना गाड़ी लेके जा रहा ना ढाबा तो मैं अकेला खड़ी कर तो धुलाई सेंटर भी दिखाया ना दिखाया हो हाँ ठीक है 4 के लिए बाइक पे खुलवा ना 5 कर लो पूरी मैं ऐसे डाल दूँ सीधी बाइक पे ना बोल ले जाए वही सर्विस हो रही है ना मैं खाऊंगा ये क्या कुछ कर ये जाना तो यार बहुत खराब बोलता ना इधर बच्चे गोला ले जाए बोल हेलो दोस्तों ये महोबा का सर्विस सेंटर हीरो का यहाँ पे दोस्त की बाइक सर्विस कराने यहाँ पे धुलाई हो रही है 5 मिनट हो गए